Hello friends, namaste, hope all of you are well. Today we are going to discuss class 10 chemistry chapter number 4, carbon and its compounds, third lecture. Carbon and its compounds, chapter name is carbon and its compounds. In the lecture number 1, I have informed you about especially the biorad of carbon, or you can say the basic concepts of carbon. And in lecture number 2, I informed you about the nomenclature, how to write the IUPAC nomenclature of carbon and its compound. Like even I had informed you to write alcohol compounds, I had informed you that how to write aldehyde compounds, how to write prefix and suffix. Even I have given you all the details about the nomenclature. If you are still having any doubt in nomenclature, then please drop your doubt into the comment box section. So I am having doubt while writing this nomenclature. You know very well how to write the normal pentane, isopentane, neopentane. Even I have solved all the NCERT in-text problem till the nomenclature. Today our main topic is the chemical properties of carbon. Chemical properties. What do you mean by chemical properties? Generally, physical properties means, you know, physical properties means what are the physical structures, how do they exist, and which type of compounds are formed by the carbon. In chemical properties means the reactions of carbon. If we react carbon with another compounds, which type of products do we get? Just suppose I am giving an example. If we react carbon with oxygen, C plus O2, general reaction is carbon dioxide. You know very well. When we burn a carbon, we get carbon dioxide. With carbon dioxide, have you ever thought that what the other things we get? The rest things are heat and light. You know, just suppose that any wood is the carbon and we are burning that wood. So we will get a carbon dioxide. Except the carbon dioxide, we are getting heat also and we are getting light also. That also we should write in the reaction, the heat and light. Carbon dioxide plus heat and light. Second thing, if I burn methane, methane is a compound you know very well. In the nomenclature, I have taught you that what is methane. When we burn a methane, what we get? Same, we are going to get carbon dioxide plus water plus heat plus light. Got it? Since we are burning something, then definitely we are going to get heat and light, you know very well. But while burning, the other things, whatever we are getting, is it right or wrong? Can you tell me this reaction is balanced or not balanced? You know very well, here there is only 2 oxygen and here there are 3 oxygen. Right? So what will you do here? Can you tell me? If we just suppose here there is 2 oxygen and here this side is the 3 oxygen and here 2 oxygen. So 2, 3 are 6. You know very well. 2, 3 are 6. So here what we will do? We can write here 2CH4. So 2CH4 means 8 hydrogen. So 4H2. Can we write? Again the reaction is unbalanced. You will say, Mr. Ram, you can see here 8 hydrogen is there, but the carbon is only 1. So if it is unbalanced, so how you will do the balance of the reaction? Now you should know how to do balance of a reaction, because in the first chapter only the things you have learned that how to balance a reaction, right? Now can you tell me left hand side carbon, hydrogen and oxygen, and right hand side carbon, hydrogen and oxygen. Just suppose here one carbon, if you take a 2 carbon, then here just suppose 2 carbon and 4 oxygen plus 5 oxygen added to you. And here 8 hydrogens are there. So we are going to put here 4. So how many total? 4 plus 4, 8 oxygen. So can we write here 4? Now tell me, is the reaction balanced? You can see 2 carbon, 8 hydrogen, 4 to 8 oxygen, 2 to 4 plus 4, 8 hydrogen. Now the reaction is balanced. Similarly, if you bought any other thing, then
Remember, dear student, if it is a carbon compound, then you should remember. Just suppose that ethanol. If I am burning an ethanol, what will happen? Ethanol's chemical formula CH3CH2OH or C5OH. You can say C2H5OH. This is the ethanol. If I burn an ethanol, then what the things I am going to get? Can you tell me? If I am burning any chemical compound containing carbon, then it's going to give the same product, that is carbon dioxide, water, and heat plus light. Why I am saying you these all the things? Because when you burn any compound of carbon, then you are going to get carbon dioxide gas. That thing you should remember. When we are burning carbon, we are going to get carbon dioxide, water, heat and light. Now I am talking about the saturated hydrocarbons and unsaturated hydrocarbons. As you know very well, what is saturated and what is unsaturated hydrocarbons. Unsaturated hydrocarbons contains double and triple bonds, and saturated hydrocarbon contains with a homologous series of CH2 and a single bond and a straight chain, that's called saturated hydrocarbons. This was the chemical properties of carbon. Now second thing we are going to discuss about the oxidation. Have you heard the word oxidation? If anybody will ask you, oxidation, there are two words, oxidation and reduction. Remember this, both the words. If you add oxygen in any compound or element, addition of oxygen is called oxidation. Addition of oxygen. Second point is removal of hydrogen. Removal of hydrogen. Third point is the main important point, that is loss of electrons. Loss of electrons. Rest thing we will study in 11th standard in redox reaction chapter. Till here we have to understand here. And in reduction we will write here addition of hydrogen removal of oxygen and gaining of electrons. Gain of electrons. This 3 points you should remember about the oxidation and reduction. In our textbook, it is given that when you write any, especially carbon reactions, that time, do you know that what is oxidation, what is reduction? That is very important. Just suppose here, if we are doing the reaction of ethanol in the oxidizing agent, K2Cr2O7 or alkaline KMnO4, then what will happen? In your textbook, in NCERT, it's given that some substances are capable of adding oxygen to others. These substances are known as oxidizing agent. Means some substances are capable. Capable means they can add oxygen to other compounds. There are two reagents also. Oxidizing agents and reducing agents. Oxidizing agents and reducing agents. Oxidizing agents means reduction and reducing agents means oxidation. Don't forget to remember. This is oxidation and this is reduction. You will think that sir is telling opposite. No opposite. Oxidizing agent means reduction and reducing agent means oxidation. So if I talk about ethanol, if I add some oxygens of oxygens in ethanol by some oxidizing or reducing agent. Just suppose that ethanol C2H5OH. You can write this as a CH3CH2OH. So the same thing is that this is called ethanol. Chemical formula of ethanol. And I am adding alkaline KMnO4 or acidic K2Cr2O7. Acidic K2Cr2O7.
plus heat plus that. Or if I add alkaline KNO4, potassium permanganate, KNO4 is also known as potassium permanganate, and K2Cr2O7 is known as potassium dichromate. The remember your alkaline or acidic medium is there, then they are having a tendency to increase the number of oxygen in this compound. You know what this compound will become? This compound will known as ethanoic acid, means it will convert into CH2OOH. Here you can see the chemical formula of ethanol. Here it will known as CH3COOH. It is known as ethanoic acid. What had happened here? You can see here CH3CH2OH. Now you will ask me, sir, what had happened? Water has been removed and oxygen has been added. Means removal of hydrogen and addition of oxygen. You can see on the left hand side there is only one oxygen, and on the right hand side there are two oxygen. Means there is the addition of oxygen. So here some substances are capable of adding oxygen to other. These substances are known as oxidizing agent. Alkaline potassium permanganate or acidified potassium dichromate are adding or oxidizing the alcohol to acid. This is the addition of oxygen to the starting material. Hence, they are known as oxidizing agent. अब आपको यहाँ पर एक क्वेश्चन होगा दिमाग में, सर ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट या रिड्यूसिंग एजेंट होता क्या? Then I would like to say you that ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का मतलब होता है कि यहां पर आपको जो भी कंपाउंड है उसमें नंबर ऑफ ऑक्सीजन को बढ़ा, यहां पे ये जो है एसिडिक CR2O7 दिस इज ऑक्सीडाइजिंग, इसके पास इतनी कैपेसिटी है कि ये नंबर ऑफ ऑक्सीजन को बढ़ा सकता है किसी भी कंपाउंड में. उसी तरह अल्कलाइज KNO4 के पास इतनी टेंडेंसी है कि ये किसी भी कंपाउंड में नंबर ऑफ ऑक्सीजन को बढ़ा सकता है. अब आप क्वेश्चन पूछोगे सर क्या हम इस रिएक्शन में कोई भी जैसे रिएक्शन होता है तो उसमें से हम किसी भी एलिमेंट को हटा सकते हैं या फिर जोड़ सकते हैं, तो एडिशन ऑफ रिएक्शन. अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक होगा जिसे एडिशन ऑफ, एक तो आपने देख लिया ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग. अब जो मैं टॉपिक बताने जा रहा हूं ये टॉपिक को ध्यान से पढ़ना है आपको, एडिशन ऑफ रिएक्शन, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन, एडिशन रिएक्शन. एडिशन रिएक्शन क्या होता है? सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन तो आप जानते हैं. Unsaturated hydrocarbons add hydrogen in presence of catalyst such as palladium, nickel and give saturated hydrocarbons. Catalyses are the substances that cause a reaction to occur or proceed a different rate without the reaction itself being affected. This reaction is commonly used in the hydrogen of vegetable oils using a nickel catalyst. Vegetables are generally having long unsaturated carbon chains while animals fats have saturated hydrocarbons. अब एक चीज मैं आप लोगों को क्लियरली बता देता हूं, दुनिया में जो भी चीज आप खाते हो सबके सब कार्बन से, आपको पता नहीं है सोप का फॉर्मूला भी कार्बन के ही चेन है. जैसे अभी हमने 10 तक कार्बन लिया, अल्केन से अल्केन अल्कीन अल्काइन, सिंगल बॉन्ड ऑफ कार्बन, डबल बॉन्ड ऑफ कार्बन, ट्रिपल बॉन्ड ऑफ कार्बन. अब यहां पर जो आपका एलपीजी सिलेंडर है उसके अंदर में नॉर्मल ब्यूटेन पाया जाता है, आप लोगों को पता था नॉर्मल ब्यूटेन. अब आपको मैं पूछूंगा केरोसिन ऑयल का फॉर्मूला भी कार्बन की सैचुरेटेड चेन से, पेट्रोल भी एक सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, मतलब जितने भी ओर्स एंड मिनरल्स जो हम लोग स्पेशली फ्यूल के रूप में यूज करते हैं दे आर मेड अप ऑफ कार्बन. उसी तरह से खाने वाले जितने भी सब्सटेंसेस हैं वो सारे के सारे सब्सटेंसेस कार्बन के कंपाउंड्स हैं. अब आ जाइए ऑयल, जो वेजिटेबल ऑयल होता है, आपको पता है कि मतलब जो नंबर ऑफ चेन्स होता है वो कैसे इंक्रीज होते हैं, पॉलीमर जिसको हम लोग कहते हैं, आप लोगों ने 8 स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा मोनोमर और पॉलीमर, पॉलीमराइजेशन प्रोसेस. मैं आपको बताता हूं कि कोई भी कार्बन का कंपाउंड है उसके अंदर में कैटलिस्ट यूज, कैटलिस्ट क्या करता है किसी भी रिएक्शन के रेट को इंक्रीज या डिक्रीज करता है, ये कैटलिस्ट का काम है. जैसे मान लो आपके कुछ फ्रेंड्स हैं
तो फ्रेंड्स का काम क्या होता है? व्हाट डू फ्रेंड्स डू? यू नो, फ्रेंड्स हमें किसी भी दूसरे व्यक्ति के बारे में या तो अच्छाई बताता है या बुराई बताता है। ये दो ही काम हमारे फ्रेंड्स करते हैं। मतलब आप समझ जाओ, जैसे मेरा एक फ्रेंड है, इज अ वेरी ग्रेट डिवोटी ऑफ स्वामीनारायण। तो उसने क्या किया, मुझे स्वामीनारायण के बारे में बहुत बताया कि नहीं सर ये होता है वो होता है। और एक मेरा ऐसा फ्रेंड था, ये सब बकवास है, यू आर अ साइंस प्रैक्टिकल टीचर, तुम तो जानते हो दिस ऑल आर नथिंग। तो फ्रेंड्स का काम होता है द रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज करना और डिक्रीज करना, किसी भी बात को बढ़ा चढ़ा कर बोलना या फिर किसी के बात को नहीं बोलना, इग्नोर करना। तो वैसे ही किसी भी रिएक्शन में कैटलिस्ट का काम होता है कि इसके रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज कर दो डिक्रीज कर दो। वो पार्टिसिपेट नहीं करता रिएक्शन, वो रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज या डिक्रीज। जैसे मान लो यहां पर दो कार्बन है और दोनों कार्बन दो दो अल्काइल ग्रुप से जुड़े हुए। अब तुम बोलो कि सर यहां पर चार नहीं हुए बॉन्ड, राइट, यहां पर डबल बॉन्ड दे दो, या अल्कीन कंपाउंड है। और ये सब R का मतलब हो गया अल्काइल, अल्काइल का मतलब CH3, C2H5, C3H7, C4H9, ये सब अल्काइल है। मतलब अल्केन में से एक हाइड्रोजन को रिमूव करोगे तो उसको अल्काइल ग्रुप कहते हैं, या कोई फंक्शनल ग्रुप जो समझ लो। अगर इस अल्काइल ग्रुप को तुम्हें अल्केन बनाना है, अल्काइल ग्रुप में क्या है, यहां पर तुम्हें हाइड्रोजन की कमी है, राइट। और अगर मुझे इसमें हाइड्रोजन ऐड करना है तो एक कैटलिस्ट मैं लूंगा निकेल, क्या लूंगा, कैटलिस्ट निकेल या प्लैटिनम PDNI। और यहां पर क्या होता है, जैसे मैं इस कैटलिस्ट को लूंगा तो ऑटोमेटिकली हाइड्रोजन इसमें ऐड हो जाएंगे। और क्या हो जाएगा ये पता है तुमको, ये जैसे यहां पर जो थे अल्काइल ग्रुप जो थे वो तो रहेंगे और उनके साथ साथ एक हाइड्रोजन जुट जाएगा। अब तुम देख लो ये अल्कीन ग्रुप हो गया, अल्कीन से अल्कीन ग्रुप हो गया। अब तुम मुझे यहां पर पूछ सकते हो सर हाउ इज दिस पॉसिबल, तो इस रिएक्शन को एडिशन रिएक्शन कहते हैं। कौन सा रिएक्शन, एडिशन। एडिशन का मतलब क्या होता है, ऐड करना, किसको, हाइड्रोजन, एडिशन रिएक्शन। यहां पर हमने कहा ये ऑर्गेनिक का रिएक्शन मैकेनिज्म है कि कोई भी अल्कीन कंपाउंड में हमने हाइड्रोजन को ऐड किया इन द प्रेजेंस ऑफ मी। अब यहां पर दो चीज तुमको सीखना बहुत जरूरी है, जैसे मैंने तुम लोगों को सिखाया एडिशन ऑफ ऑक्सीजन इज नोन एज ऑक्सीडेशन and addition of hydrogen is known as reduction. तो ये एक reduction है, ये oxidizing compound होते हैं, lithium aluminium hydride, oxidizing agent और reducing agent तुम्हें याद रखना है। क्या हम करेंगे यहाँ पर catalyst के रूप में, कौन से element को put up करेंगे कि यहाँ पर हमारा hydrogen का addition हो जाएगा। How you will do that, by putting the nickel catalyst. So here you must have seen some advertisement of stalling that some vegetable oils are healthy, animals fats generally contain saturated fatty acid which are said to be harmful for health, oils containing unsaturated fatty acid should be chosen for. अब question यहाँ पर है तुम्हारा कि कैसे vegetable oils से हमें खाना बनाना। तुमको पता है कि बहुत सारे oils होते हैं market में, ये सारी चीज हम क्यों पढ़ते पढ़ते हमें daily life में इस चीज को समझने। अगर डेली लाइफ में तुम्हें ये समझ में आ जाएगा, जैसे मान लो बहुत सारे कपासिया तेल आते हैं, सनफ्लावर ऑयल्स आते हैं, राइस ब्रैन वाला ऑयल आता है, कभी तुमने सोचा कि ये सारे वेजिटेबल ऑयल्स में बेस्ट कौन सा होता है? सब ऑयल आते हैं अपने एडवर्टाइजमेंट में बताते हैं कि ये नहीं, ये मेरा ऑयल बेस्ट है, ये मेरा ऑयल। अब कैसे तुम्हें पता चलेगा कि कौन सा ऑयल बेस्ट है? तो उसके लिए सबसे पहले तुम्हें याद रखना है अनसैचुरेटेड फैटी एसिड, अनसैचुरेटेड मतलब अल्कीन वाला जो जिसके अंदर में फैटी एसिड अब पूछोगे तुम कि सर ये कैसे पता चलेगा, ऑयल्स कंटेनिंग अनसैचुरेटेड फैटी एसिड शुड बी चूजन फॉर, तो वहां पे लिखा होता है कि फैटी एसिड इतना। तो जिस ऑयल में तुम्हें लिखा रहे ऑयल तो सारे के सारे जो है वो अनसैचुरेटेड कंपाउंड है, लेकिन जिस ऑयल के अंदर में फैटी एसिड होगा वो ऑयल हमें कुकिंग के लिए चूज करना चाहिए। तो अब अगर कभी भी तुम लोग शॉपिंग मॉल जाओ तो शॉपिंग मॉल में जरूर देखना कि आखिर ये तिरुपति का ऑयल है, ये पतंजलि का ऑयल है, ये
घी मस्टर्ड का ऑयल है, क्या इस ऑयल्स में फैटी एसिड है या नहीं है? फैटी एसिड नहीं होगा तो वो ऑयल हमें कुकिंग के लिए नहीं यूज करना चाहिए। बहुत सारे अभी देखना मतलब ऑयल्स के रेट जैसे हाई होते हैं तो क्या क्या रहता है, एनिमल्स के ऑयल्स को निकाल करके उसमें मिक्स करके सस्ते रेट पे उसको मतलब चीप रेट पे उसको सेल किया जाता है, तो वो ऑयल्स हमें कुकिंग के लिए नहीं यूज करना चाहिए। ये था हमारा एडिशन रिएक्शन। अब हम लोग चलते हैं सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। अब ये सब्स्टिट्यूशन क्या, सब्स्टिट्यूट करना चाहिए किसी के बदले किसी को रख देना, दैट इज कॉल्ड सब्स्टिट्यूशन। जैसे मान लो यहाँ पर चार अल्काइल ग्रुप है, एक अल्काइल ग्रुप को हटा करके मैंने एक अल्कोहल ग्रुप डाला, तो सब्स्टिट्यूट कर। सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स आर फेयरली अनरिएक्टिव एंड आर इनर्ट इन द प्रेजेंस ऑफ मोस्ट रिएक्टेंट, हाउएवर द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट क्लोरीन इज एडेड टू हाइड्रोकार्बन्स इन वेरी फास्ट रिएक्शन, क्लोरीन कैन रिप्लेस द हाइड्रोजन एटम वन बाय वन, इज कॉल्ड सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। Because one type of atom or a group of atoms take place of another, a number of products are usually formed with the help of higher homologous atoms. अब तुम मुझे कहोगे सर कि ये जो आप बता रहे हो substitution reaction, ये तो addition reaction का सही था, substitution reaction। Substitution reaction का मतलब क्या होता है? Substitution reaction का मतलब होता है किसी को substitute करना। जैसे मान लो मीथेन CH4 और तुमने क्लोरीन के साथ रिएक्शन किया इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, ठीक है, सनलाइट के प्रेजेंस में तुमने इसको रिएक्शन किया, तो सबसे पहले ये क्या करेगा पता है, ये बना देगा तुमको CH3Cl मिथाइल क्लोराइड प्लस HCl। वापस ये मिथाइल क्लोराइड CH3Cl को तुम क्लोरीन से ऐड करोगे तो ये तुमको क्या करेगा CH2Cl2 प्लस HCl। फिर वापस थर्ड स्टेप में CH2Cl को तुम ऐड करोगे क्लोरीन से तो ये CHCl3 प्लस HCl, और लास्ट स्टेप CHCl3 को अगर तुम क्लोरीन से ऐड करोगे तो ये तुम्हें CCl4 प्लस HCl। तुमने क्या देखा कि हर बार एक हाइड्रोजन को सब्स्टिट्यूट कर रहा है क्लोरीन इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, खाली इतना याद रखना है इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, सब भी ये वर्ड रखना है इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट। तो जैसे तुम ये रिएक्शन करोगे तो एक एक हाइड्रोजन को सब्स्टिट्यूट करके धीरे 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 हर हाइड्रोजन को सब्स्टिट्यूट करके CCl4 बन गया, ये CHCl3 को क्लोरोफॉर्म कहा जाता है, ये कार्बन टेट्राक्लोराइड है। तुमको पता है कि हम लोग पानी के अंदर में ब्लीचिंग पाउडर मिला करके पीते क्यों पता है, क्लोरीनेशन होता है उसमें क्लोरीन रिएक्शन करता है, और क्लोरीन रिएक्शन याद रखना बच्चों ये क्लोरीन ज्यादा नहीं होना चाहिए, अगर ज्यादा करोगे तो जो भी हमारे इंजाइम्स बॉडी में जो सही काम करते हैं वो इंजाइम्स भी मर जाएंगे। हाँ क्लोरीनेशन करना चाहिए पानी के अंदर में जो बैक्टीरिया फंगस रहते हैं उनको खत्म करने के लिए क्लोरीनेशन, बट द अमाउंट ऑफ क्लोरीन दैट ब्लीचिंग पाउडर शुड बी मिनिमम नॉट मैक्सिमम, इफ यू यूज मैक्सिमम देन इट विल हार्म योर। So this is called substitution reaction. जैसे कि आपने देखा substitution reaction का मतलब ये होता है कि किसी भी एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करके उसके बदले में कोई दूसरे एलिमेंट का एडिशन है यहाँ। तो यहाँ पर आपके दो क्वेश्चन है, why is the conversion of ethanol to ethanoic acid an oxidizing agent? जो पहला रिएक्शन है इथेनॉल को इथानोइक एसिड को क्यों ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हुआ है और रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन हुआ है जिस कारण से इसको ऑक्सीडेशन रिएक्शन कहा जाता है। ऑक्सीडेशन रिएक्शन का मतलब ही होता है ऐसा रिएक्शन जिसमें एडिशन ऑफ ऑक्सीजन। दूसरा क्वेश्चन है अ मिक्सचर ऑफ ऑक्सीजन एंड इथिलीन, ऑक्सीजन और इथीन नॉट ऑक्सीजन, इथीन का मतलब जानते हो इथाइन है यहाँ पे CH3CH को जब आप जलाओगे, और अ मिक्सचर ऑफ ऑक्सीजन एंड इथाइन इज बर्न फॉर वेल्डिंग, Can you tell why a mixture of ethane and air is not used? हाँ, कभी आप लोगों ने वेल्डिंग करते हुए किसी में देखा? तो उस समय जब वो जलाता है ना, तो देखना वो शोल्डर होता है और उससे वो वेल्डिंग करता है लोखंड सब कुछ में वेल्डिंग करता है। क्यों करते हैं पता है? तो उस समय में इथाइन और ऑक्सीजन को जला करके वहां पर ताकि वो दोनों का बॉन्ड स्ट्रांग हो सके। अब क्वेश्चन ये है तुम्हारा, क्या तुम बता सकती हो कि इथाइन और एयर को यूज क्यों नहीं किया? ये जो ट्रिपल बॉन्ड है इसको और ऑक्सीजन को क्यों नहीं ऐड किया जाता?
क्वेश्चन यहाँ पर यह है क्यों नहीं किया जाता, क्योंकि भाई यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड डायरेक्टली कन्वर्ट नहीं होगा, ये कार्बन डाइऑक्साइड नहीं बनाता है, इसीलिए यहाँ पर ऑक्सीजन को इसके साथ ऐड नहीं किया जाता। अब आ जाए कुछ इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स हैं कार्बन के, इथेनॉल और इथेनॉइक एसिड्स के अलावा बहुत सारे ऐसे कार्बन के कंपाउंड्स हैं जो हम अपने डेली लाइफ में यूज करते हैं, और इवन उसके जैसे इथेनॉइक एसिड हो गया, एसिडिक एसिड जानते हो, उसी को कहा जाए इथेनॉइक एसिड, CH3COOH क्या हो गया इथेनॉइक एसिड, इसी को दूसरा नाम जो है मतलब कॉमन नेम्स का नाम है एसिडिक एसिड जो विनेगर में पाया जाता है, तो अल्कोहल जो लोग ड्रिंक करते हैं, तो बहुत सारे ऐसे कार्बन के कंपाउंड जो हम लोग डेली लाइफ में यूज करते हैं। इसके कुछ प्रॉपर्टीज हैं, जैसे अगर मान लो इथेनॉल को तुम सोडियम के साथ रिएक्शन करोगे तो क्या हो, सोडियम इथेनॉइड बनेगा। अगर इथेनॉल को तुम कॉन्क H2SO4 के साथ बनाओगे तो इथीन प्लस वाटर बनेगा। ये सारे रिएक्शन हमें याद रखने हैं। इथेनॉइड के कुछ प्रॉपर्टीज हैं कि भाई इथेनॉइक एसिड का दूसरा कॉमन नाम है एसिडिक एसिड, जो स्पेशली हमारे कार्बोजेनिक एसिड का एक कंपाउंड है जो 5-8% एसिडिक एसिड वाटर के अंदर में अगर डिजॉल्व हो सकते हैं, जो स्पेशली मतलब पिकल्स बनाने में यूज किया जाता है इस इथेनॉइक एसिड का। ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है इसीलिए कार्बोजेनिक एसिड है, जितने भी कार्बोनिक कंपाउंड्स होते हैं उनको ऑर्गेनिक कंपाउंड्स कहा जाता है। इथेनॉइक एसिड को जब तुम इथेनॉल से रिएक्शन करोगे तो ईस्टर का फॉर्मेशन होगा। तो बहुत सारे ऐसे रिएक्शंस हैं, इथेनॉइक एसिड को सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन करोगे तो सोडियम इथेनॉइड प्लस अल्कोहल बनेगा, और सोडियम हाइड्रोक्साइड को एसिडिक एसिड के साथ करोगे तो सोडियम इथेनॉइड प्लस वाटर बनेगा। तो ये सारे इसके बहुत सारे ऐसे रिएक्शंस हैं जो रिएक्शंस आप लोगों को लिखना है। और देखो कोई भी रिएक्शन को घबराना नहीं, कैटायन और एनायन में ब्रेक, जैसे मैंने तुमको अभी कहा इथेनॉइक एसिड CH3COOH प्लस NaOH, अब यहां पर मैंने क्या किया, ये हाइड्रोजन प्लस और ये एसिटेट आयन माइनस, सोडियम प्लस हाइड्रोक्साइड आयन माइनस, तो प्लस माइनस मिलकर बन गया H2O और ये बन गया CH3COONH सोडियम इथेनॉइड प्लस वाटर। तो रिएक्शन के लिए तुम लोगों को घबराना बिल्कुल नहीं है, ये सारे रिएक्शंस तुम लोग इजीली जानते हो, और अगर तुम्हें रिएक्शन करने में कोई भी दिक्कतें हो तो मुझे ड्रॉप करो कि सर मुझे ये डाउट है वो डाउट है, जो भी तुम्हारे डाउट हो, राइट। अब लास्ट टॉपिक हमारा बचा है वो है सोप्स एंड डिटर्जेंट। अच्छा तुम लोग कितने टाइप्स ऑफ सोप्स और डिटर्जेंट को देखे हो, अरे ये बात बताओ तुम लोग, देखा अभी अनिल कपूर एक एडवर्टाइजमेंट करता है एरियल का, जो सर्फ एक्सल जो सर्फ होता है, सर्फ पाउडर होता है, उसमें वो पनीर खाता है, उसका बहुत सारे दाग लग जाते हैं, तो उसको रिमूव करने के लिए नए एडवर्टाइजमेंट आजकल जानते हो हर कंपनी शो करता है। क्या मैं तो कहता हूँ कि भाई तुम लोग साइंस सिखाओ ना बच्चों को, उसके साथ बताओ ना क्या होता है हाइड्रोफोबिक हाइड्रोफोलिक क्या होते हैं, ताकि बच्चे को भी समझ में आए, एडवर्टाइज जैसे जितनी बार एडवर्टाइजमेंट दिखाएगा तो एटलीस्ट बच्चे को समझ में आएगा कि ये मेरी 10th का सिलेबस है, एक बार ये एडवर्टाइजमेंट को जोश लेना। सोप्स एंड डिटर्जेंट काम क्या करते हैं मैं तुमको एक इजिली बता देता हूँ, सोप्स एंड डिटर्जेंट का काम क्या है, साफ करना, किसको साफ, जैसे हम लोग जो भी साबुन लगाते हैं जो भी सोप लगाते हैं अपने बॉडी में क्यों लगाते हैं, हमको पता है कि हमारे बॉडी में बहुत सारे मतलब फंगस रहते हैं बैक्टीरिया रहते हैं, अभी बैक्टीरिया आते कहां से कभी तुमने सोचा। देखो एक एक क्वेश्चन को जब तुम बारीकी से देखोगे तो तुम्हारे सारे आंसर मिल जाएंगे। मैंने ये टी शर्ट पहना है, जैसे ये ओल्ड नेवी का टी शर्ट है, देखो यहाँ पे लिखा हुआ, अब मेरे बॉडी के अंदर से स्वेट्स निकला, स्वेट ग्लैंड से स्वेट्स निकले, स्वेट्स के अंदर में कुछ एसिडिक प्रॉपर्टीज थे, ये स्वेट ये क्लोथ से टच हुआ और इसके साथ मिक्स हो गया, एटमोस्फेयर में जितने भी फंगस है उस स्वेट से कॉन्टेक्ट में आया और मेरे बॉडी के ऊपर में वो सारे फंगस अपने एक लेयर बना लिए, जितने स्वेट ग्लैंड्स पे जा सकते थे अंदर में जो चले गए और जो नहीं जा सकते, अब जितने फंगस मेरे बॉडी के लेयर पे रहेगा, मॉर्निंग में मैं उसको क्या करूंगा, नहाऊंगा तो वो सोप लगा के नहाऊंगा, तो सोप का काम क्या होता है, वो सारे फंगस को जो वो ज्वाइंट है वो रिमूव कर दे। अभी जैसे कोरोना वायरस का समय तो देखना लाइफ बॉय एक एडवर्टाइजमेंट निकालता है कि कोई भी साबुन से हाथ धोए, कोई भी साबुन से क्यों वो अपना कंपनी का, उसको पता है कि जब भी कोई फंगस या बैक्टीरिया हमारे हाथ पे रहते हैं तो उसका जो करेक्शन होता है, दोनों का जो बॉन्ड होता है, उस बॉन्ड को ये सोप जो है डिस्ट्रॉय कर देता है, तोड़ देता है, तो ऑटोमेटिकली कोई भी फंगस होगा रिमूव हो जाएगा हमारा। बार बार हाथ साबुन से क्यों धोना चाहिए,
कभी सोचो दिमाग में क्वेश्चन आया हो, ये सारा टेंथ का सिलेबस है। अब जैसे मान लो तुम लोगों का कपड़ा है, कपड़े हम लोग धोते तो डिटर्जेंट से धोते, तो डिटर्जेंट से धोते समय जैसे मान लो कोई ऑयल है, ऑयल का पैचेस तुम्हारे ये कपड़े पे, जैसे मान लो किसी का शर्ट है, जैसे मान लो ये मेरा ही शर्ट है, ये बटन हो गए शर्ट के, ये कॉलर हो गया, ठीक है। अब जैसे मान लो इस शर्ट में यहाँ पर एक ऑयल का पैच आ गया, ऑयल पैचेस, तेल के धब्बे जो होते हैं। अब डिटर्जेंट से जब तुम उसको रब करोगे तो क्या होता है पता है, वाटर डिटर्जेंट ऑयल, ये तीनों मिक्स। देखो तुम्हारे एनसीईआरटी में दिया हुआ है, एक्टिविटी 4.10 में दिया हुआ है, तो इस एक्टिविटी से तुमको पता चलता है जब सोप जो है क्लीन करता है, ये कपड़े को क्लीन करते समय बहुत सारे डस्ट में होते हैं, ऑयली नेचर्स होते हैं, और ये ऑयल जो है पानी में डिजॉल्व नहीं होते हैं। तो इसमें होता क्या है, जो मॉलिक्यूल सोप और सोडियम पोटाशियम सॉल्ट से जो साबुन बने होते हैं, जो डिटर्जेंट बने होते हैं, क्योंकि वो लॉन्ग चेन ऑफ कार्बोजेनिक एसिड्स होते हैं, इनके लास्ट में आयनिक एंड्स ऑफ सोप डिजॉल्व इन वाटर व्हाइल द कार्बन चेन डिजॉल्व इन ऑयल। कार्बन का चेन जो है वो ऑयल के साथ डिजॉल्व हो जाता है, और जो कपड़ा जो तुम्हारा है वो तुम्हारे वाटर के साथ डिजॉल्व होकर के अब जो भी तुम्हारे पास ऑयल के पैचेस से वो रिमूव होंगे। द सोप मॉलिक्यूल्स दस फॉर्म स्ट्रक्चर्स कॉल्ड मिसल्स, वेयर वन एंड ऑफ मॉलिक्यूल इज टूवर्ड्स द ऑयल ड्रॉपलेट्स, एक तेल की तरफ होता है, तेल के बूंद की तरफ होता है, व्हाइल द आयनिक एंड फेसेस आउटसाइड। दिस फॉर्म्स एन इमर्शन इन वाटर, द सोप मिसल दस हेल्प्स इन डिजॉल्विंग द डर्ट in water and we can wash our clothes clean. Can we draw the structure of mishal would be formed would dissolve in hydrocarbon? Yaar dekho bachcho hota kya main tumko batata hu, ab jaise ye dhabba jo tha to ye dhabba jo hai do tarah ke niche end kar diya, par ek jo hai is tarah se end kar dekho, tumhare NCERT mein ye diagram draw hoga to yahan par hydrophobic aur hydrophilic do ends hote hain। तो जो तुम्हारे तेल के साथ थे, देखो तेल तो पानी में घुलेगा नहीं है, तो तुम भी अंदर डिजॉल्व होगा, तो होगा क्या, ये सारे ऑयल के पैचेस से ये एंड्स वाटर के अंदर में चला गया, वो तुम्हारा शर्ट से वो तेल निकल गया, जो डर्ट था वो निकल गया, और वो एंड जो है वाटर के साथ डिजॉल्व होगा नहीं, तो उसको हम लोग पानी को फेंक देते, फिर दोबारा फ्रेश पानी में हम लोग कपड़े को धोते और निकाल करके सुखा देते। तो ये डिटर्जेंट जो है करता क्या है, ये डिटर्जेंट दोनों एंड्स को रिमूव करता है, और रिमूव करने के बाद ये तुम्हारे जो भी स्कम है, जो स्कार्स है, जो धब्बे है, ये सब जो है उसके थ्रू रिमूव कर देते। क्या तुमने कभी ये कहा है कि मतलब एनसीईआरटी में क्वेश्चन है, व्हाई बाथिंग दैट फॉर्म इज फॉर्म विद डिफिकल्टी एंड इनसॉल्युबल सब्सटेंसेस रिमेन्स आफ्टर वॉशिंग विद द वाटर, दिस इज कॉज्ड बाय द रिएक्शन ऑफ सोप विद कैल्शियम एंड मैग्नीशियम सॉल्ट्स, दस कॉजेस हार्डनेस ऑफ वाटर, हेंस यू नीड टू यूज लार्जर अमाउंट ऑफ सोप। The problem is overcome by using another class of compounds called detergent, that is called cleansing agent. Detergents are generally ammonium or sulfate salt of long chain carboxylic acid. Yaad rakhna, koi puche what are detergents? They are the long chain of ammonium sulfate salts or carboxylic acid. The charged end of these compounds do not form insoluble precipitates with the calcium and magnesium ion, which is hard to use to make shampoo and products for cleaning. मेरे प्यारे बच्चों, कभी दिमाग में क्वेश्चन लाना, नहाने वाले साबुन में और कपड़े धोने वाले साबुन में क्या फर्क है, किस तरह के एंड्स ये लोग प्रोड्यूस करते हैं और किस टाइप से ये लोग मतलब डब्बे को रिमूव करते हैं, ये जानना बहुत ही जरूरी होता है बच्चों के लिए कि ये जो सॉल्ट्स जो होते हमेशा याद रखना। मार्केट में चाहे कोई भी कंपनी या कोई भी ब्रांड का तुम सर्फ एक्सेल या सोप डिटर्जेंट यूज करो, काम जो करता है वो सॉल्ट काम करता है। जैसे अभी तुमने पढ़ा कार्बोजेनिक एसिड्स और मैग्नीशियम सल्फेट के जो सॉल्ट्स थे वो, तो ये जब भी कोई भी डिटर्जेंट बनता है तो उस जैसे सर्फ एक्सेल का साबुन जो होता है, डिटर्जेंट जो होता है, वो देखना एकदम ब्राइटनेस रहेगा, तुमको ब्लू कलर का रहता है, वो इजिली दाग के धब्बे को रिमूव कर सकता है। कुछ होते जो डिफिकल्टीज है बार बार तुमको रब करना पड़ेगा, जैसे तुम लोग देखना बहुत सारे सर्फ एक्सेल्स के एडवर्टाइजमेंट, सर्फ एक्सेल, एरियल, निर्मा, वॉशिंग पाउडर वगैरह वगैरह, बहुत सारे वॉशिंग पाउडर्स के एडवर्टाइजमेंट होते हैं, तो सबके पास एक क्वालिटी होती है। क्या क्वालिटी होती है, वही हाइड्रोफोबिक और हाइड्रोफोलिक, मतलब वो जो
अच्छा एक बात बताओ, अगर हम लोग सर्फ एक्सेल डाल करके, जो मैटिक सर्फ एक्सेल वॉशिंग मशीन होते हैं उसके अंदर में सर्फ पाउडर डाल दिया, एक्सेल पाउडर डाल दिया और उसके बाद डाल करके रिमूव कर देते हैं, क्या तुमने सोचा है कि उसको डिटर्जेंट से क्यों नहीं धोते, जो बड़े दाग धब्बे होंगे? एक बात मैं तुमको क्लियर नहीं कर देता हूँ, कितना बड़ा से बड़ा दाग हो तुम्हारे कपड़े में, बड़ा से बड़ा दाग, एकदम घटिया दाग, अगर उसको रिमूव करना हो तो पेट्रोल जो आता है ओरिजिनल पेट्रोल जो हम लोग बाइक में या स्कूटी में डालते हैं, वो पेट्रोल लेकर के उसको रब कर देना, देखना तुम्हारा वो दाग कहीं कुछ जलेगा नहीं कभी। केमिस्ट्री का टीचर हूँ इसलिए विश्वास रखना, अगर कभी तुम्हें ऐसे होता है ना कोई बाहर से पेट्रोल लेता है तो बस 50 ml पेट्रोल लेकर के हाथ से मैं टच करना, आराम से उस कपड़े पे डाल के और उसको किसी एक चीज उस कपड़े से उसको रब कर देना, देखना वो दाग कहीं। ये सब के सब कार्बोजेनिक एसिड्स और कार्बन के कंपाउंड्स के सारे ये चैप्टर को बढ़िया से पढ़ो, अगर जो डाउट है वो कमेंट बॉक्स में लिखना, अदरवाइज जो तुम्हें प्रॉब्लम नहीं समझ में आए वो भी लिखना, नेक्स्ट वीडियो में मैं उसका करूंगा, अदरवाइज ये चैप्टर हमारा कंप्लीट होता है। दैट्स ऑल फॉर टुडे, थैंक यू वेरी मच। इफ यू हैव नॉट लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल देन डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब एंड ऑल्सो प्रेस द बेल आइकन फॉर द लेटेस्ट अपडेट। दैट्स ऑल, थैंक यू वेरी मच।